दोस्तों, अगर आपकी वीवो के फ़ोन में किसी का कॉल आ रहा है या कोई वीडियोज़ वगैरह देख रहे हैं, तो उसमें वॉइस बहुत ज़्यादा कम आ रहा है या वॉइस आ ही नहीं रहा, आवाज़ आ ही नहीं रहा है, तो उसको कैसे ठीक करते हैं, चलिए जानते हैं। उसको ठीक करने के लिए आपको सिंपल से कुछ नहीं करना है, अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही ओपन करेंगे, करने के बाद स्क्रॉल डाउन करिएगा। जैसे करेंगे तो करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, करने के बाद यहाँ पर देखिए सारे वॉल्यूम के ऑप्शंस होते हैं। अगर आपके कोई किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर आपका इस तरीके से बंद होगा तो आप कोई भी फिल्म वगैरह या मूवी वगैरह देखेंगे तो वॉइस नहीं आएगा। कभी कभी मीडिया वॉल्यूम प्रॉब्लम हो जाती है तो इसको फुल कर देना है। सभी को यहाँ पर फुल रखना है। फुल रखने के बाद आप यहाँ पर चेक कर लीजिए फुल होना चाहिए। अगर फुल होने के बाद भी किसी का कॉल आ रहा है और आपकी रिंगटोन नहीं बज रही है तो उसको कैसे ठीक करेंगे। उसको ठीक करने के लिए नीचे आइएगा। आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होता है डू नॉट डिस्टर्ब का, इस पे क्लिक करिएगा। करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि डीएनडी, इसको डीएनडी भी बोलते हैं, डू नॉट डिस्टर्ब फुल फॉर्म होता है। तो आपको यहाँ से इसको बंद कर देना है। इसको बंद कर देने से आपकी जो भी कॉल वगैरह आएगी उसका आवाज़ आपको सुनाई दे देगा। यहाँ करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नहीं होती है तो फिर से आपको नीचे जाना है। नीचे में बहुत से ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ पर आपको जाना है साउंड क्वालिटी इफेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा, करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा लिसनिंग एक्सपीरियंस कस्टमाइजेशन, इस पे क्लिक करना है। अब जब ही इस पे क्लिक करेंगे, करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ईयर कस्टमाइजेशन, इस पे क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो ईयर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आ जाएगा। आने के बाद वीवो के फ़ोन में कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, इसको यहाँ से ऑन कर देना है। जैसे कीजिएगा, यहाँ पर कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पर ऑप्शन है कि अगर 30 साल से ऊपर का कोई बंदा है जिसको सुनाई नहीं दे रहा है तो आप इस पे क्लिक करके रखिए। अगर 30 साल से 60 साल का बंदा है तो इस पे ऑन करके रखिए। इतना करने के बाद वॉइस काफ़ी ज़्यादा आएगी और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वॉइस अच्छे से सुनाई देगा वीवो के फ़ोन में। अगर फिर भी सुनाई नहीं देता है तो आपको यहाँ पे जाना है, सुपर ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत से ऑप्शंस मिलते हैं, तो आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके रखे रहना है। इतना करने के बाद ऑडियो रीडायरेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पे देखिए करंट ब्लूटूथ डिवाइस नॉट कनेक्टेड, काफी ज्यादा क्या होता है कि यहाँ पे आने के बाद अब आपको करना क्या है, सिंपल से बैक हो जाना है। ऊपर से क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देख लेना है कि ये ब्लूटूथ का ऑप्शन ऑन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका ऑन होगा तो आवाज मोबाइल में आने की जगह ब्लूटूथ में आवाज जाएगा और आपको लगेगा कि वॉइस नहीं आ रहा है, तो इसके यहाँ से बंद करके रखे रहना है। तो दोस्तों, ये थी कुछ सेटिंग जिसको करके आप अपने वीवो के फोन में वॉइस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो से हेल्प हुई हो तो एक लाइक करिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ।